दोस्तों एक वक्त था जब इस धरती पर विशाल जानवरों की भरमार थी। डायनासोर से लेकर मेमथ तक और अन्य समुद्र जीव से लेकर उड़ने वाले पक्षियों तक, ये सारे जीव काफ़ी बड़े हुआ करते थे। दोस्तों एक ऐसा पक्षी था जो हाथियों जैसे विशाल जानवर को पकड़ लेता था। वह पक्षी का नाम रॉक था, जो हिंद महासागर और दक्षिण पूर्व एशिया में रहने वाले एक प्रसिद्ध शिकारी पक्षी था। रॉक को अक्सर पहाड़ जितना बड़ा दर्शाया जाता है, जिसका पंख का फैलाव 300 फीट तक हो सकता है। ऐसा भी कहा जाता है कि इसके चोंच और पंजे तेज होते थे, जो किसी भी त्वचा को भी छेद सकते थे। कुछ कहानियों में कहा जाता है कि हाथी के पैरों को गांठ बांधने के लिए रॉक अपने नुकीले पंजे का उपयोग करता था।